नमस्कार, मैं नूतन तिवारी के एनएलएस लाइव के इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं दिन भर की छोटी बड़ी खास खबरों पर। उत्तर प्रदेश व उत्तराखंड में पिछले दिनों बारिश ने अपना कहर बरपाया था। इसी बारिश से दर्जनों लोग मौत के मुंह में समा गए थे। लगातार हो रही बारिश ने कुछ मकानों की नींव को भी कमजोर कर दिया, जिसका ताजा उदाहरण हापुड़ में देखने को मिला। जनपद हापुड़ के मजीदपुरा कॉलोनी में बीती देर रात उस समय हड़कंप मच गया जब एक मकान की कच्ची छत गिर गई। मकान में रहने वाली महिला व उसके पति ने समय रहते अपने दो छोटे छोटे मासूम बच्चों को घर से बाहर निकाला। गनीमत यह रही कि इस घटना में दोनों बच्चे सहित परिवार सकुशल बच गया। आपको बता दें कि करीम दिहाड़ी मजदूरी का कार्य करता है और मजदूरी करके अपने परिवार का लालन पालन करता है। करीम के परिवार में पति, पत्नी एवं 4 बच्चे हैं जो रोजाना की तरह कल भी अपने मकान में सो रहे थे, लेकिन देर रात कच्ची छत में लगी बलिया चटकने लगी, जिसकी आवाज सुनकर करीम की आंखें खुल गई। उसने आनन फानन में अपने 4 बच्चों सहित पत्नी को मकान से बाहर निकाला। उसके मकान से बाहर निकलते ही कच्ची छत भर भरा कर गिर गई, जिसकी वजह से अगर करीम की छत की बलि चटकने की आवाज नहीं आती तो कोई बड़ा हादसा भी हो सकता था। अब मजदूर परिवार केंद्र और प्रदेश की सरकार से गुहार लगा रहा है, हमारी कुछ आर्थिक मदद करा दी जाए जिससे हम अपने बच्चों के साथ महफूज रह सकें। अगर सरकार द्वारा हमारी कोई मदद नहीं की जाती है तो हम लोग खुले आसमान के नीचे रहने को मजबूर होंगे। हमारे मुख्यमंत्री से गुजारिश है कि वे हमारी कुछ मदद करें। जिस तरह से यह पूरा परिवार सरकार से गुहार लगा रहा है तो सरकार को भी इन लोगों की मदद के लिए आगे आना चाहिए। हापुड़ से नरेंद्र कुमार की रिपोर्ट। हमारी छत ऐसे गिरी थी, हम अंदर सो रहे थे और अचानक ही हमें वो पता लगा, कड़ी बोलने लगी हमारी। और क्या कहना, बच्चों हमने देखा ऊपर तो बच्चे भी सोए पड़े थे। हमें अचानक पता पड़ी, हम एकदम से बाहर को निकले तो बाहर देखा तो एकदम से छत गिर गई थी। ये क्या कहना है, अंदर सोए हुए थे, इसकी जो छत बोली करके तो जल्दी ये भाग कर निकले। अब उसमें इतनी देर नहीं हुई जो ये बाहर आ सकते। यूपी के जिला बैराज के ग्राम गिरधरपुर के गांव के बीचों बीच में एक सरकारी तालाब है, जिसमें पूरे गांव का पानी एकत्रित हो जाता है, जिससे ग्रामीणों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सूत्रों के अनुसार गांव के लोगों का कहना है कि हमारे गांव में पानी के निकास का रास्ता नहीं है और न ही कोई खरंजे का निर्माण करवाया गया है, जिससे हमारे आने जाने का रास्ता न होने से हमें कीचड़ में होकर जाना पड़ता है। यहाँ तक कि भीषण बारिश होने की वजह से तालाब में गंदा पानी दबाव बनाकर हमारे घरों में आ जाता है, जिससे हमारे घरों के नलकूपों से गंदा पानी आने लगता है और हम इस पानी को पीने को मजबूर है, जिससे हमें बीमारी का शिकार होना पड़ता है। वहीं इस संबंध को लेकर ग्राम प्रधान नरेश का अर्धमर्तबा को अवगत कराया गया, लेकिन अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। बहराइच से जिब्रील खान की रिपोर्ट। बुलंदशहर के तहसील सिकंदराबाद में बड़े अस्पताल में नई बिल्डिंग यानी आईसीयू, महिला आपातकालीन विंग व अन्य को बने हुए सालों बीत चुके हैं। आम आदमी इन बिल्डिंगों में मिलने वाली सुविधाओं का इंतजार करके थक चुका है, लेकिन कोई भी अधिकारी इसकी सुध लेने को तैयार नहीं है। सरकार तो लाखों करोड़ों रुपए आम जन को मेडिकल सुविधा देने के लिए खर्च कर रही है, लेकिन अधिकारी लोग गहरी नींद में सोए हुए हैं। न जाने उनकी नींद कब टूटेगी और न जाने कब आम आदमी को इस अस्पताल की सुविधाएं मिलेगी। वहीं अस्पताल के मुखिया SP सिंह से बात करनी चाहिए तो मुखिया ने गोलमोल जवाब देते हुए बताया कि हमारी नई बिल्डिंग के पास दीवार नीचे है, जिससे आसपास के लोग दीवार फांद कर आ जाते हैं, जिस कारण यह चालू नहीं हो पा रही है। दीवार ऊंची कराने की कवायद चल रही है। जब हमने खुद आईसीयू के मुख्य द्वार पर कैमरा चलाए तो आईसीयू के मुख्य गेट पर लगी लाइट भी खुद बीमार सर झुकाए जवाब दे रही है कि मेरे दिन कब सुधरेंगे और मेरी बाहर कब आएगी। बुलंदशहर से बसी में सिद्दीकी की रिपोर्ट।
में एक बार फिर से स्वागत है। दिन भर की सभी खबरों के लिए बने रहे हमारे चैनल पर। मिलते हैं अगले बुलेटिन में कुछ और नई खबरों के साथ।